आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे और आपकी यूट्यूब चैनल टेक्निकल सदाकत में। आज हम एक फ़ोन अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है। तो इसका रैप अभी है और रैप खोल के देखते हैं इसमें हमें क्या क्या कंटेंट देखने को मिलता है। ये है Asus का Zenfone Max Pro M2 64GB वाला वेरिएंट है। तो सबसे पहले इसके हाईलाइट पे हम बात करते हैं। इसमें हमें मिल जाता है 4GB रैम, 64GB रोम, एक्सपेंडल अप टू 2TB, 15.9 सेंटीमीटर और 6.26 इंचेस का HD डिस्प्ले है। 12 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा, 5000 mAh की बैटरी हमें इसमें मिल जाती है। और इसमें प्रोसेसर की अगर बात करें तो प्रोसेसर इसमें क्वाडकॉम स्नैपड्रैगन 660 ऑक्टा कोर प्रोसेसर इसमें हमें मिल जाती है। और एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो 8.1 ओरियो हमें देखने को मिलता है। तो इसे खोल लेते हैं और देखते हैं इसमें कैसा फ़ोन हमें देखने को मिलता है। सबसे पहले आगे का हम कवर खोल लेते हैं और ये रहा फ़ोन। ये एक इसका कवर है, बैक कवर, और आगे हमें एक प्लास्टिक मिल जाती है जिसे खोलना पड़ेगा और इसमें हम ये फ़ोन को खोल देते हैं। ब्लैक कलर में मैंने ये ऑर्डर किया है फ्लिपकार्ट से। ये ब्लैक कलर का फ़ोन है। अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये अभी प्राइसिंग में 15,000 में मिल रही है फ्लिपकार्ट में और काफ़ी अच्छा लुक है। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ठीक ही ठाक है, अच्छा बिल्ड क्वालिटी है। और इसे कर लेते हैं ऑन और तब तक बाकी का एसेसरीज देखते हैं। ट्रिपल स्लॉट दिया हुआ है, 2 सिम कार्ड लगा सकते हैं आप, एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं और दोनों ही सिम 4G है हमें मिल जाता है। इसमें ये बैक कवर फ़ोन के लिए इसे साइड में रख देते हैं और हमें इसके साथ मिल जाती है एक पावर एडेप्टर, साथ में एक USB केबल, ये पावर एडेप्टर है और USB केबल में हमें मिल जाती है। और इसमें हेडफोन नहीं दिया गया है, अब बहुत से फ़ोन में अब हेडफोन नहीं दिया जा रहा है। तो इसे आप चाहे तो बाद में भी ये ऑर्डर कर सकते हैं, मंगा सकते हैं या फिर ऑफलाइन मार्केट में जाके खरीद सकते हैं। तो जल्दी से करते हैं इसका सेटिंग। ये सेटिंग हो गई कंप्लीट और इसे चला के देखते हैं। काफ़ी स्मूथ खुल रहा है, ये बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। इसका कैमरा खोल के देखते हैं। कैमरा भी हमें मिल जाता है, फ्रंट में आपको देखने को मिल जाता है 13 मेगापिक्सल और रियर इसका 14+5 मेगापिक्सल का कैमरा। इसका सेटिंग खोल के देख लेते हैं कितना फास्ट वर्क कर रहा है। सेटिंग में हम चल जाते हैं। सेटिंग तो बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है। इसमें हमें फेस अनलॉक इसमें बहुत ही फास्ट है और फिंगरप्रिंट सेंसर भी बहुत ही फास्ट है, जो पीछे में दिया हुआ है बहुत ही फास्ट वेरिएबल पे है। एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो हमें 8.1 ओरियो का मिल जाता है और जो कि काफ़ी अच्छा है इस रेंज के फ़ोन में। तो पीछे के साइड देखा जाए तो यहाँ पे हमें मिल जाती है एक चार्ज करने के लिए पोर्ट और हेडफोन जैक और बगल में की वगैरह मिल जाती है। फिनिशिंग की बात करें तो बहुत ही अच्छा फिनिशिंग किया हुआ है और टच भी इसका अच्छा ही लग रहा है। और ये 2 कैमरा और यहाँ पे सेंसर कैमरा मिल जाती है हमें। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं इसी तरह वीडियोज़ लाते रहता हूँ टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।